ये देखिए जी, अभी फ़िलहाल मैं हूँ इस वंदे भारत स्लीपर वर्जन के थर्ड एसी कोच के अपर बर्थ में, और जैसे कि आप देख सकते हो बैठने में जो है उतना कंफर्टेबल है नहीं, क्योंकि मेरी हाइट जो है वो 6, और अगर आप थोड़े लंबे हैं ना तो आपका सर जो है वो ऊपर से लगने वाला है। तो ऐसा कुछ जो है ऊपर जो अपर बर्थ है थर्ड एसी का वो आपको देखने के लिए मिलेगा, लेकिन ऐसे तो काफ़ी कंफर्टेबल है। जैसे कि आप देख सकते हो, ऐसे लेट जाओ एकदम बढ़िया से। और ये जो गोल्डन लाइट्स आप देख रहे हैं ना, ये भी काफ़ी कमाल की है। तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रा कमेंट में ज़रूर से बताइएगा, और ऐसे ही गजब के शॉर्ट्स के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल रेल वेब इंडिया। और जर्नी चल रही है अभी हमारी, पूरा वीडियो जो है, पूरा व्लॉग जो है आप लोगों को जल्द ही चैनल पे अपलोडेड दिखेगा या फिर दिख चुका होगा।